माँ बताइए आते का चोर निकली का पड़ेगी मारे उसको कहीं नहीं गई चोर निकली ना चोर हाँ ना निकली तो हाँ दूध खोल ले खा अंदर खा लीजिए जा को बस गरम नहीं करा तो ज्यादा पाखा भैया तो भैया ती हम दवाई तरह दी ना तो तुम भैया तो देखो ना कितना लगी है नहीं जाना तो का भैया मुक्का नहीं जानते हो का तुम मारे ना को आसियो समझ बड़ी बात बड़ी बात आती है भैया का मुझे। हाँ अम्मा के साथ कहाँ गई रही है कहाँ अम्मा के साथ गई रही है अम्मा के साथ बड़ा काम करती हो का तुम बहू अम्मा काम कर रहे थे का आज से अरे कितना काम कर रहे हो खेत गई रही का तुम गई हाँ गई रही का तुम दूर गई हो का बहुत दूर आ गई हो हम तुमसे ही तरह ना बात करे का कहवत रहा है फोन में बात कर ले वगैरह तो पापा जी क्या करा तो पापा राजा है ना आजा भैया आएगा ये भैया है ढेर बात न करो गुस्सा न दिलाओ तुम ढेर बात करती हो ना कहे अरे बाप रे बड़ी बात ऐसी बातें करने का की तो बात है आती की तो रो की तो बात आई की तो हो जब थक जाएगी जब थकेगी तभी बातें आती है तब ही न होती है वही आवाज वही कहाँ गई रही घूमने तुम फतेहपुर कहाँ देवती गई रही फतेहपुर घूम इंसान गई रही का फतेहपुर एक मजी होगा वही तो आज फतेहपुर गई थी क्या तू अरे नहीं यार मत जाया करो कहीं पे जमाना नहीं अच्छा ना जमाना नहीं अच्छा ना ऐसे अच्छे घर की लड़की ऐसे नहीं जाती है अच्छे घर की लड़की नहीं जाती है बाहर। हाँ तुम तो गंदे घर की बन जाते हो फतेहपुर काहे के जाइयो काहे रोइयो काबे दोनों स्टाइला बनाते ओवे की भी बनाते ऐसे मत जाया करो किसी की छात मत जाया करो नहीं खिसियाए वाली है लड़की ज्यादा बूता लगा दी ज्यादा बूता लगा है खेलती थी बच्ची छोटी थी ऐसी बात करती थी छोटी सी ऐसे खेलती थी ऐसे घूमने जाती थी अपने अम्मा के साथ घूमने जाती रही है। हाँ दुनिया बस्ता लेके घर आई तो दुकान जाइए अपने मस्की अपने अरे एक दिन आखी या पहुँचे रही तो अपने कहे मार लेता तो क्या नहीं मारे हला का अबे तो अम्मा मारते न होइए वही तो सोचा था उनका है बचू महीन जा कर लो यो कोई मारे घूमे चले का है चलियो घूमे कहाँ खागा चले कोई घूमे अच्छा बच्चा बन के चले खागा घूमियावे दूर अरे दूर घूमे चले खागा चले बुआ के लागे जावा जाके बुआ के लग चला जाते घूमे बुआ
अकेला। अरे बाप रे, नहीं चलेगा बुआ अकेला। वहाँ ढेर दीदी है, वहाँ ढेर भैया खागा। चले कोई। हाँ, मंदिर का प्रसाद कहूँ ना बचा, चल मंदिर का एको प्रसाद चाहो, सब भगवान के लगी लाए पन्नी लाई जा। हम उसे कह दिए बुआ बहुत ढेर प्रसाद चढ़ा रहा, बिन लावा। हाँ दीदी नहीं बचा मंदिर का प्रसाद, सब बटोर।